देखो, ये है दुनिया का सबसे खतरनाक नाव वाला सफर, जहाँ एक क्रूज में सफर करने के लिए लाखों रुपए लगते हैं। वहीं बांग्लादेश में ये सफर फ्री में हो जाता है। लेकिन इन नावों को चलाता कौन है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इन नावों में आपकी फुर्ती ही आपकी जान बचा सकती है। जैसे ही नाव किनारे लगती है, आपको फुर्ती से कूदकर उस पर चढ़ना होता है। एक नाव से दूसरी पर जाना हो तो भी चलती नाव में छलांग लगानी पड़ती है। यहाँ कोई टिकट नहीं चेक करता, इसलिए भीड़ बहुत ज्यादा होती है। ये फेरी सेवा सरकार की होती है, लेकिन कुछ जगहों पर थोड़े